कचरा तो फ्रेंड्स कचरे का वीडियो देखो, ये वॉशिंग मशीन ले आया है। ओ मम्मी आए, अम्मे हाँ, ये क्या ले आया? माँ तेरे हाथ में छाले पड़ जाते थे ना, इसलिए मैं वॉशिंग मशीन अब फ्रेंड इसको चाटा पड़ेगा। एक देखो। सेकंड, बैकग्राउंड म्यूजिक तुम तो ना तुम तो ना अब एक चाटा पड़ेगा। अरे इतना खर्चा क्यों किया? मैं हाथ से धो लेती। खर्चा नहीं किया, चुरा के लाया था। अरे वाह। मेरा बेटा, मेरा गोलू। मम्मी पनीर बना लो, पनीर। हाँ, चल। वो सुना है तूने वॉशिंग मशीन ले ली है? हाँ पड़ोसी जल ली है क्या? अरे नहीं, फिर भी एक बार दिखा दे। चल ले, तू अपनी बीवी ले लेके भाई। आया था, दिखाई थी मेरे को। चल निकल यहाँ से। ईगो मेंटेन है। ओए बहन, जब पानी लेके आ। अब इसको भी चाटा पड़ेगा, इसकी मम्मी से देखना। ओए, चुपचाप पानी लिया। तुझे पता नहीं है तेरा भाई वॉशिंग मशीन लेके आए।